फ्रेंड्स, ये इंजन है एस्कोडा लोरा का, जिसके टैबिट कवर के नीचे आते हैं इंजेक्टर। डीजल इंजन है, टीडीआई इंजन। इसकी टाइमिंग बताऊंगा मैं। इसकी कैम की टाइमिंग है, इधर फ्लाई व्हील साइड आती है इसकी टाइमिंग। ये जो कट देख रहे हैं, इस कट में 16-17 का पिक्स पाना लग जाता है। ऐसे आड़ा पाना लग जाता है। ये टैबिट कवर खुलने के बाद में ये लास्ट वाली कैप हटानी पड़ती है। इस कैप को हटाने के बाद में यहाँ पे आड़ा पाना लग जाता है। ऐसे 16-17 का पाना। ये हो गई कैम की टाइमिंग। और अब क्रैंक की टाइमिंग बताता हूँ। ये यहाँ पे एक ऐसे खड्डा सा है ना, ये शायद दिख नहीं रहा होगा। ये है कट सा। इस कट में अपने को लेना पड़ता है। ये जो लास्ट में ये यहाँ पे एक पुली पे कट है। इस पुली के कट को, देखो ये कट है पुली पे, इस कट को इस मार्क पे लेना पड़ता है। इस मार्क पे लेना पड़ता है इस कट को। ये हो गई क्रैंक की टाइमिंग।